भाई ने स्कूटी में पेट्रोल की जगह क्या डाल दिया यार, तुम खुद देखो यार। तुमसे कितनी बार कहा है इसकी टंकी फुल करा के रखा करो। अब पेट्रोल खत्म हो गई, सुमसाम रात से पेट्रोल कहाँ से मिलेगा? अरे मिल जाएगा पेट्रोल पंप, चुप रहे। अरे वो देखो, उसकी स्कूटी में पेट्रोल रखा है और वो फोन पे बात कर रहा है। जाओ जल्दी से लेके आ जाओ। अबे खड़ी है, जल्दी डिक्की खोल। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। अब क्या करूं इस बोतल का? फेंक दो ना इसे। चल स्टार्ट करता हूँ। अबे स्टार्ट क्यों ना हो रही है? मुझे क्या पता, जल्दी स्टार्ट करो इसे। अरे हाँ हाँ भाई, हॉस्पिटल ही जा रहा हूँ। पूरा देखना यार, मजा आ जाएगा। अरे भाई साहब, यहाँ मेरी बोतल रखी थी, आपने देखी है क्या? ना ना भाई साहब, हमने ना देखी। अच्छा। अरे क्या हो गया भाई साहब, कोई जरूरी चीज थी क्या बोतल में? अरे भाई साहब, मैं पेशाब की जांच करवाने जा रही था, उस बोतल में मेरा पेशाब था। क्या? अब दोबारा करना पड़ेगा पेशाब।